भाईजान अल्लाह के नाम पे नून लीग की भाईजान अल्लाह के नाम पे पीपल्स पार्टी वाला। मैं कहता था 2 साल कहता रहा कि इमरान खान दुनिया में सबसे सस्ता पेट्रोल दे रहा है, तो मुझे गालियां देते थे। मजा आ रहा है ना मजा आ रहा है ना। महंगाई मकाओ, महंगाई बढ़ाओ। एनआरओ लेने गए थे, बाकी सारा कुछ करने आए थे, अपने केसेस निकालने आए थे, वो इनका हो गया। अब हुकूमत चले ना चले इनका उनसे लेना देना। एक बात बताऊं, चले रोड में खुलवाता हूँ। चलो जी रोड मैं खुलवाने की जिम्मेदारी लेता हूँ। अभी 5 मिनट में रोड खुलवाता हूँ। खुल गया जी रास्ता। ये या फिर ये है कि शर्म से डूब मरने की जगह ढूंढ रहे हैं कुछ लोग। मैं आपको चैलेंज करता हूँ, इधर भी खड़े हैं कुछ ना कुछ, लेकिन सामने नहीं आ रहे। तरीके ले बैक बताऊं क्या है? वो नून लीग की दूसरी टीम है सर, तो वही नून लीग की बी टीम है। इनको पूछा ना नून लीग वालों को कि अभी क्या पोजीशन है, अभी आप क्यों नहीं बोले? कहते नहीं हम तरीके से बैक हैं जी। मतलब वो जब 10 रुपए का नाम लेता था तब सारे कहते थे महंगाई महंगाई। पुलिस मार रही है, शेलिंग कर रही है, गोलियां चला रही है। वो किस लिए चला रही थी बताऊं? वो आप लोगों को समझ नहीं आई किस लिए चला रही थी। खंबा है, एक पोल है, उसके साथ ये रास्ता बंद किया हुआ था इन्होंने। तो ये इनका मोहब्बत है इनकी कि इन्होंने मेरे कहने पे रास्ता खोल दिया है। मेहरबानी भाईजान जिन्होंने रोड ब्लॉक की थी, इन्होंने मेरे कहने पे रोड खोल दिया। उसने 2.5 साल में इतना महंगा नहीं किया था जितना इन्होंने 1.5 महीने में कर दिया। मैं झूठ बोल रहा हूँ? झूठ है या सच है? ठीक है ना, अच्छा ना। सही है। वो ख्वाजा आसफ साहब कहते होते हैं, फरमाते होते हैं, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन इनको क्या पता कि वो क्या होती है। बात सुने, एक मिनट। अच्छा सुने। अच्छा नहीं, एक मिनट। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं प्रक्षे और मैं आप लोगों के साथ अरमुगान अक्सी, मेरे और आपके अपने यूट्यूब चैनल टीवी पाकिस्तान पर। प्यारे पाकिस्तानियों, सच बोलने सुनने सहने का हौसला रखने वाले मेरे कहे बगैर भी चैनल सब्सक्राइब करते हैं, चीज़ें लाइक करते हैं, शेयर भी करते हैं, लेकिन हमेशा की तरह खास लोगों के लिए, प्यारे लोगों के लिए जो झूठ से मोहब्बत कर बैठे हैं, सच से नफरत करते हैं, वो कोशिश करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। शायद ज़िंदगी में कभी हल्का सा ज़मीर जागने का चांस बन जाए। अभी मैं एक रोड से गुजर रहा था तो गाड़ी मैंने रोकी फल लेने के लिए। तो जो ही मैंने फल लेने के लिए गाड़ी रोकी, फल वाले के पास पहुंचा तो अचानक से सड़कों पे शोर मचता नजर आया मुझे। तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये लोग ट्रैफिक क्यों ब्लॉक कर रहे हैं, सड़कों पे गाड़ियां जो है भाग क्यों नहीं है इतनी तेजी से पेट्रोल पंपों की तरफ। तो मुझे पता चला कि पेट्रोल 20 रुपए सस्ता हो गया। सस्ता हो गया सर? सस्ता नहीं हो गया, ये महंगा हो गया है। अच्छा, मैं समझा कि सस्ता हो गया इसलिए खुशी में भाग रहे हैं कि जल्दी जल्दी ऑर्डर। तो ये कि पेट्रोल तो महंगा हो गया, ये मानते हैं, मगर ये जो जिन लोगों ने सड़क ब्लॉक किया, अभी इन लोगों ने जो घर में छुट्टी करके जा रहे हैं, ड्यूटी से घर जा रहे हैं लोग, इनका क्या कसूर है? ये बात ठीक है, छोटा बच्चा अभी ये बात ठीक है। चले रोड में खुलवाता हूँ। चलो जी रोड मैं खुलवाने की जिम्मेदारी लेता हूँ। अभी 5 मिनट में रोड खुलवाता हूँ, बात कर लेते हैं, ठीक है? क्योंकि ऐसे मेरे साथ ये मैं रोड खुलवाने की जिम्मेदारी ले रहा हूँ। जो रोड ब्लॉक है अभी खुलवाता हूँ, लेकिन इनकी बात सुनूंगा तो ये रोड खोलेंगे, ऐसे नहीं खोल देंगे मेरे कहने पे भी, ठीक है? अच्छा मुझे एक बात बताएं कि इमरान खान याद आ रहा है? सब लोग याद आ रहे हैं, सब याद आ रहे हैं, सब याद आ रहे हैं। सारे कौन? अल्लाह की कसम याद आ रहा है भाई, अल्लाह की कसम याद आ रहा मैं है। आपको चैलेंज करता हूं कि इतना 2.5 साल में उसने महंगा नहीं किया था, 2.5 साल में जितना 1.5 महीने में कर दिया। सही ये बात तो सही है ना। बात ये है कि सच बोल रहा हूं मैं सच बोल रहा हूं कि झूठ बोल रहा हूं? बात हम वही अब रहे हैं, आप सही कह रहे हैं, मैं कह रहा हूँ उसने 2.5 साल में इतना महंगा नहीं किया था जितना इन्होंने 1.5 महीने में कर दिया। मैं झूठ बोल रहा हूँ? झूठ है या सच है? ठीक है ना, अच्छा ना, सही है। एक दूसरे की बोला भाई हाथ आगे आ रहा है यार। ये भाई जो कह रहे हैं ना कि सुप्रीम कोर्ट के आगे जाए, 6 लाख बंदा लेके अगले आया, उसको अगले ने नहीं खड़ा होने मैं आपको बताता हूँ आपके साथ होने क्या वाला है। ये बताऊं क्या होने वाला है आपके साथ? मैं बताऊं? अच्छा प्यारे पाकिस्तानियों, बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। जो लोग ये समझ रहे थे ना कि इमरान खान के धरनों में, जलसों में मारकुटाई हो रही है, पुलिस मार रही है, शेलिंग कर रही है, गोलियां चला रही है, वो किस लिए चला रही थी बताऊं? वो आप लोगों को समझ नहीं आई किस लिए चला रही थी। वो इसलिए चला रहे थे कि उनको पता था हमने इस कौम के साथ क्या करना है 2 महीने में, ठीक है? वो डरा रहे थे आपको कि ताकि आप महंगाई की वजह से भी सड़कों पे ना आए। ये डरने वाले नहीं है, डरने वाली कौम हम है ही नहीं। अभी मुझे ये बताएं, एक मिनट, अभी मुझे ये बताएं, जो लोग नून लीग वाले, मौलाना फजलुर रहमान वाले, पीपल्स पार्टी वाले, 14 पार्टियों वाले, मिक्स अचार जो है, वो ये शोर मचाता था कि बाकी सब ठीक है, महंगाई नहीं होनी चाहिए। वो जो शोर, यार आओ ना, आप में से नून लीग की कोई नहीं? ना। मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो कह रहे हैं ना सारे पीटीए वाले, मैं नहीं मानता। पता क्यों? इनमें कुछ ना कुछ है।
है, मान नहीं रहे, अब मानेंगे नहीं, अब मानेंगे नहीं। पुलिस भी हमें यही कह रही है, पुलिस भी हमें यही कह रही है कि आप सुप्रीम कोर्ट के आगे जाएं, वहां पे जाके धरना दें। यार यहाँ पे पेट्रोल के लिए, पेट्रोल के लिए 6 लाख भाईजान आप जुर्रत करके देखें। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, बात आपसे कर लेता हूँ मैं, ठीक है? आधी बात होगी, आधी रहेगी, मैं साइड पे बात कर लेता हूँ, रास्ता खोल दे, मेहरबानी आप। चलो ठीक है, रिक्वेस्ट ठीक है सर। मेहरबानी भाईजान। भाईजान जिन्होंने रोड ब्लॉक की थी, इन्होंने मेरे कहने पे रोड खोल दिया, मोहब्बत। खुल गया जी रास्ता। ये जो खंबा है, एक पोल है, उसके साथ ये रास्ता बंद किया हुआ था इन्होंने, तो ये इनका मोहब्बत है इनकी कि इन्होंने मेरे कहने पे रास्ता खोल दिया है। लेकिन यह है कि कोई एक बंदा मेरे जैसा या कौन कौन रास्ते खुलवाएगा और कैसे खुलवाएगा अगर इतने रास्ते पूरे पाकिस्तान में बंद हो रहे होंगे। अब आ जाओ, अब आ जाओ, आ जाओ भी आ जाओ। जी जी, यार नून लीग वाले चाहिए, जो कहते थे ये महंगाई खत्म करेंगे आके। आपको पता है, बार बार बताता हूँ प्यारे पाकिस्तानियों, कि जो 14 पार्टियों ने आखिरी धरने किए थे, जलसे किए थे, लॉन्ग मार्च किए थे, पता किस नाम पे किए थे? महंगाई मुकाओ मार्च। ये महंगाई मुक रही है? नहीं सर, ये जरा भी नहीं मुक रही सर, ये और बढ़ती जा रही है। खाली इन्होंने वैसे आप मुझे ये बताएं कि इमरान खान की हुकूमत में 1.5-2 साल में भी इतनी बड़ी थी जितनी इन्होंने 1.5 महीने में। सर वो जब 10 रुपए का नाम लेता था तब सारे कहते थे महंगाई महंगाई महंगाई। 13 रुपए पेट्रोल, सॉरी कुकिंग ऑयल 13 रुपए महंगा होता था ना, तो चीखे मारते थे 213 रुपए किलो पे। 213 रुपए, और अभी कोई भी नहीं बोल रहा। नून लीग की कोई मिल जाए तो वो भी कहता है नून लीग वाले आ जाना, बिल्कुल ठीक है, आ जाना यार, आ जाए ना, थोड़े शर्मिंदा हो जाए, थोड़े शर्मिंदा हो जाए, लेकिन आ जाए ना। चोर का सपोर्टर जो रास्ता खुल गया जी। अब ट्रैफिक दिखा दें, खुल गई है ट्रैफिक खोल दी गई है जी। ये मोहब्बत है, मेहरबानी है आपकी। मर गए हैं सारे। अगर नून लीगियों को देखने हैं तो डूब के मर गए हैं सारे, उनको वहाँ पे ढूंढो। अच्छा, मैं पता क्या, अब सारे जो हालात बन गए हैं ना, जो हालात बन गए हैं कि 1.5 महीने में 50 रुपए लीटर महंगा हो गया पेट्रोल। आज 20 हुआ है, आज 20 हुआ है, 30 रुपए, आज भी 30 हुआ है। अच्छा मैं 20 समझ रहा था, सॉरी। अच्छा 1.5 महीने में 60 रुपए बढ़ गया। तो जो हालात बन गया ना, तो वो जो कहते थे ना एक दूसरे को, चुल्लू भर पानी में डूब मरो, चुल्लू भर नहीं, गंदे नाले में डूब मरो। अब गंदे नाले में डूब मरने का मकाम है। आओ आओ आओ, या तो ये है कि सारा पाकिस्तान इमरान खान के साथ हो गया इस वक्त, या फिर ये है कि शर्म से डूब मरने की जगह ढूंढ रहे हैं कुछ लोग। मैं आपको चैलेंज करता हूं, इधर भी खड़े हैं कुछ ना कुछ, लेकिन सामने नहीं आ रहे। मैं हैरान हूं कि आप अपने बच्चों का सामना कैसे करेंगे जाके, जो कहते थे नून लीग आके महंगाई खत्म कर देगी। ठीक है, महंगाई मुकाओ मार्च किया था, इसलिए महंगाई खत्म करने आए थे, ठीक है, लेकिन उन्होंने अपने मसले हल कर लिए हैं। पता है आपको, जो अपने मसले हल करने आए थे ना, नए नए कानून पास करने आए थे, ठीक है, नैब के पर काट दिए, एनआरओ लेने आए थे, बाकी सारा कुछ करने आए थे, अपने केसेस निकालने आए थे, वो इनका हो गया। अब हुकूमत चले ना चले, इनको उनसे लेना देना। एक बात बताऊं, फिर बताऊं, बात यह है कि आप लोग समझ रहे थे कि ये जो इमरान खान के जुलूसों में, धरनों में जो मार कुटाई हुई है, आंसू गैस की शेल, आप पता क्या समझ रहे थे कि इमरान खान को डरा रहे हैं? नहीं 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 नहीं, ये इमरान खान को नहीं डरा रहे थे, नहीं नहीं, इमरान खान के कारकुनों को भी नहीं डरा रहे थे, ये पूरे पाकिस्तान को डरा रहे थे कि हमने आपका हशर करना है 2 महीने में। तो आपने रोना भी नहीं, चीख भी नहीं मारनी। तो प्यारे पाकिस्तानियों, मजा आ रहा है ना? मजा आ रहा है ना? महंगाई मुकाओ, ठीक है, महंगाई बढ़ाओ। मैं कहता था 2 साल कहता रहा कि इमरान खान दुनिया में सबसे सस्ता पेट्रोल दे रहा है, तो मुझे गालियां देते थे हैं। फिर आके वजीर आजम शाहिद खकान अब्बासी साहब का, उसने आके पहले हफ्ते में बता दिया कि यार वाकई इमरान खान सबसे सस्ता दे रहा था। ठीक है, तो अब यार मेरी बात सुनो, और यार आपने महंगाई खत्म ना करते, महंगाई ना मुकाते, और यार वहीं रोक लेते जहां वो छोड़ के गया था। इतना तो कर लेते। मतलब महंगाई मुकाओ मार्च लेके आए थे ना आप, महंगाई मुकाने के लिए आए थे आप, तो महंगाई मुकाते ना। मैं नहीं कहता मुकाते आप, लेकिन वहीं रोक ही लेते। अगर शर्म होती, वो ख्वाजा आसिफ साहब कहते होते हैं, फरमाते होते हैं, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, ठीक है, लेकिन इनको क्या पता कि वो क्या होती है। अच्छा भाईजान, सच्ची दसो यार, सच्ची मान दोस्त कह रहे हैं नूली का
आज तो वैसे जो नून लीग का एक मिनट ठीक है नहीं मैं मान गया हूँ, मुझे अब यकीन है, मैं चेहरे से पहचान लेता हूँ, मजाक कर रहा था। पता क्या बात है, मुझे एक बात बताऊं, मैं पहचान लेता हूँ। मुझे पता क्या बात है, बात आज ये है कि आज जो नून लीग वाले हैं वो भी नहीं मान रहे। वो सरकार है अभी तरीके बैग में जा रहे हैं। अभी उनको बोला ना आपको पीछे इतना सा तरीके बैग क्या है पता? तरीके बैग बताऊं क्या है? वो नून लीग की दूसरी टीम है सर, तो वही नून लीग की बी टीम है। उनको पूछा ना नून लीग वालों को कि अभी क्या पोजीशन है, अभी आप क्यों नहीं बोले? कहते नहीं हम तरीके बैग हैं जी। मतलब जो सस्ता दे रहा था उसकी तरफ फिर भी नहीं जाना, जो सस्ता दे रहा था उसकी तरफ फिर भी नहीं जाना। सर हम वो लोग हैं ना जो इस कदर ही नहीं। भाई नून लीगी, भाईजान अल्लाह के नाम पे नून लीगी, भाईजान अल्लाह के नाम पे पीपल्स पार्टी वाला